नमस्कार बंधुगण, जय जगन्नाथ। जय जगन्नाथ बंधुगण, बहुत दिन पर स्वागत करुछु आपण माननकु आ गोटे सुंदर कैंपिंग वीडियो करबा पई। ये नुआ चश्मा पिंदिया पसर रहस्य कोन आज स्टाइल मारियो पसर रहस्य बोले टिके आज टिके बाहर गुडी जाइथिली तो ये दुबई टिके जाइथिली। तमे सिना दुबई जाइथिलो, मु तो दुबई जाइनी, मु कई चश्मा पिंची एबे टिके दुबई रे टिके फ्लाइट रे बसिबो टिके तार बड़ मजा ना चश्मा टिके पिंदिगिरी टिके पळे आसली आ तोर तोर रे तमे सिना आसलो, मु कई चश्मा पिंची अरे सेमी दिले मत चश्मा देइ दो मुंडरे गोटे आ आखिर गोटे पिन देबी डबल पिन देबो। एक्चुअली मोर पिंदिया पसर रहस्य ना खरा देखो ना कि तगड़ा खरा होची कि टाणो खरा देखो, पूरा टाणुआ खरा। एबे 2-4 दिन होला वर्षा बंद हो जाईची, खरा पूरा जोरदार स्टार्ट हो जाईची। पुणी आज आउथरे वर्षा प्रेडिक्शन अछि, मात्र कहि होबनी किसी गारंटी नहीं। एबे तो खरा होची ना, एथिरे मु गली पड़ी पड़ी सडुथला चश्मा ओडा काई टे काडी खरा टे पिंदी पकवा देखि टी जिबा बोली भारी पडु आज रहस्यटा एटा बुझिलो। आ तमे जे दुबई जाइतलो ना ओरा स्टोरी मु जाननी सेटा, एटा मोर कहानीटा सेटा 1.5 लाख पड़ला टिके भलो छी तो मानुछि ना नहीं कहलो टिके 1.5 लाख। देखो तो भाई जागे जागे लुटिवार अछि, आसी लुटि दियो तांको 1.5 लाख चश्मा पिंचती कोड घटा टी कहबो टिके घोड़ा ये हमर ये पाखो एठी आ पाखो एठी मोर तो 500-600 अधिका नहीं, एते 1.5 लाख भाई नमस्कार स्वप्न मु देख पारिबिनी। तमे जदि दुबई रो जाई 1.5 लाख आनिते बोले निहाती किछ गोटे हेइतिबो फदरा मिली गेलटा कोन ना मु पिन दिले एमती टिके कसली टिके मु पिले बुझलो। सस्ता पिन दे सस्ता मते पसंद नाही बुझलो। भाई दुष्ट भी से दुबई रहला होले आगा ये कंपनी रे ये खळर मु पिन देछि देखो। अच्छा अच्छा बहुत दिन हे गेला तो। हां हां आ सुनी होबनी आ पारी होबनी डायरेक्ट जे जंगल रे बेसी आज भी गोटे जंगल जीवा प्लान अछि। आ बजर के बेसी फिशिंग हे गेला आज जंगल जीवा पानी पाखर नथि बसेठी पूरा डीप जंगल पाखा पाखी तथा सेफ्टी देखि करबा गोटे जगह चूज करबा नहीं कि। हां से रास्ता क्वाड जाउची गाड़ी जाई होची के देखि टी प्लानिंग करबा नहीं। हां सब दिन माछ खाई खाई केते खाइबो नदी पाप खोजबा माछ खाई खाई केते माछ खाई पकैलो हो खाल तो जेबुडू देखुची मु खाली स्वप्न का देखो तो जालटा फिंगु तो खाली एडी एडी चिंगुडी माने आस्तंती को माछ खाई पकैलो मते ए खाई की एते मिछ कोनी बा। हां खाइबो आ मो पिठी आडरू कथा कहबो पिठी आडरू काड तो पिठी तो से आड अछि, मु तो छाती आड कहूची ना तेरे हाथ आड कहूची। ताहले बंधुगण फाइनाली पहुंची गलु जंगल पाखरे गोटे कैंपिंग करिया पे, किंतु आउ गोटे लोकेशन जाउथुलु आमे एक्चुअली एठी आसु नथुलु। वर्षा दिन लैंडस्लाइड होई जाय, सेठी मध्ये गला बेले बाटर लैंडस्लाइड होई जायतला, किछि पत्थर सब पळे आसला। एमति ऑफरोडिंग पैच गोटे थिला, पैच रास्ता टाइप रो एमि टाइप रो किछि किंतु पहाड़ ऊपर पत्थर गडी आसला। बाध्य होई डाइवर्ट हेकि पुणी लोकेशन चेंज करिया को खोजि कि आउ गोटे जगह आसी पहुंचिलु। किंतु एटा बिटिके डीप जंगल एरिया भल लाउची भाई, भल आसु नहीं। हां मझिरे जेमिति कि हमरो गोटे कलिंग घाटी अछि। हां सेठी लैंडस्लाइड हिए, सेटा तो आउरी बड़ हितला भाई। एटा बड़ लैंडस्लाइड वर्ष रे आका हितला एबे हितला, एबे 2-4 दिन तळर कथा रिसेंटली तो हितला। हां सेटा तो सबु आ बड़ लैंडस्लाइड सेमिति एटा बड़ स्लाइड एठी हेइनी, किंतु किछि गोटे स्लाइड हितला। वर्षा दिन तो हेइ जाउची आ कोन करियो, पहाड़ एरिया रो सेटा ही कहानी। सेति में एठी के आसिले एटा मते भलो जंगलटा भाइब तो भलो अछि। ऑफरोड पैच नै के आसिलु, हमरो चिता को एट रखि दिचु। आ सनसेट हवा पूर्व देखो केमि गोल्डन कलर मेघ सब आसिलेनी। सनसेट हवा पूर्व गरमा गरम चा टिके ही जाउ टेंट फेंट लगे टिके भाइब नबा मजा नबा ना टिके नै। हां वैसे तुमरो टिके मुह टिके खाली खाली लागु आइला बेल टिके अलगा प्रकार दुसुथलो। खाली खाली कोन लागु, मु कोन भर्ती करो सुना गणा पिनी आसिल ना कोन खाली खाली बेले तुमर चश्माटा कुआडे गला भाई? आ कोनी पचारनी से कथा। ए भाई जोगु से चश्मा मोर लुटी गेले, बाटर चोरी गेला बुझलो। अरे आ तब 1.5 लाख बोली जो कहलो बाटरे का लुटी देले
ବହୁତ ଦୁଃଖଦାରେ ମତେ କଣ ଦୁଃଖ ମୋର ଚଷମାଟା 600 ଟଙ୍କା ଥିଲା ତମକୁ ଦୁଃଖ ତମର 1.5 ଲକ୍ଷ ଥିଲା ନା ମୋର କଣ ଥିଲା ନା କଣ ଏ 500-600 ଚଷମା ମୋର ଲୁଟି ସାଙ୍ଗରେ ଫ୍ରିରେ ପଳେଇଲା ଆଉ ଆଙ୍କର 1.5 ଲକ୍ଷ ଲୁଟି ହଉ ନା ମୋର ଅଛି ମୋର 4ଟା ବଡିଗାର୍ଡ ଅଛନ୍ତି ବଡିଗାର୍ଡ କାହିଁ ଏ ଜଣେ ହେଲେ ବି ତ ଶୁଣେ ଏଠି 4ଟା ବଡିଗାର୍ଡ ଏଠି ନାଇଁ ଘରେ ରହୁଛନ୍ତି ନା ଘରେ କଣ ଧୂପ ଦଉଛ ନା କଣ ତମେ ଧରି ଆସିବା କଥା ନା ଏଠିକି ଏବେ ଜଙ୍ଗଲରେ ଜନ୍ତୁ ଗୁଡାକ ଆସିବେ ଜଙ୍ଗଲୀ ଜନ୍ତୁ ପଶୁ ସବୁ ଆସିବେ କଣ କରିବ ନାଇଁ ମତେ ଟିକେ ଆଡଭେଞ୍ଚର ଟିକେ କରିବାକୁ ଭଲ ତ ବଡିଗାର୍ଡ ମାନଙ୍କୁ ପୁରା ଘରକୁ ପଠାଇ ଘରେ ଜଗିଥାଉ ଥାଉ ମୋ ମୁଣ୍ଡ ଫାଟିଯିବ ଏତେ ଫିଙ୍ଗିଲଣି ତମେ ବୁଝିଲ ମୁଁ ଟେଣ୍ଟ ଧରି ଆସିଛି ଗାଡିରୁ ଆଉ ଫିଙ୍ଗା ସହି ହବନି ଆରେ ଭାଇ ଟେଣ୍ଟ ଲଗେଇଲା ଗୋଟେ ଗାତ ଥିଲା ଦେଖ କଣ ବାହାରିଲାଣି ମୁଁ ଡରିଗଲି ଫାଷ୍ଟ ଦେଖି ଏଇଟା ବେଙ୍ଗଟା ଭଳିଆ ଲାଗୁଛି ନା କଣଟା ସାପ ହେଇଥିବ ବୋଧେ ଫାଷ୍ଟରେ ମୁଁ ବି ସେମିତି ଭାବିଲି ଯେ କିନ୍ତୁ ବେଙ୍ଗଟା ଭଳିଆ ଲାଗୁଛି ବେଙ୍ଗ କେବେଠୁ ଏଇଟା ମୂଷା ଭଳିଆ ଗାତ କରୁଛି ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟ ଲାଗିଲାଣି ମତେ ବି ତାଙ୍କର ଥାଉଛି ନା କଣ ତାଙ୍କର କହି ହବନି ଦାନ୍ତ ଭଳିଆ ବେଙ୍ଗ ନାହିଁ ତ ଏଇଟା ଲାଇଟିଂ ସେଟଅପ୍ଟା କେମିତି ହେଲା କହିଲ ଟିକେ ଲାଇଟ୍ ସେଟଅପ୍ ବଢିଆ ହେଇଗଲା କେତେ ଗୁଡ଼ା ଲାଇଟ୍ ସବୁ ଲଗାଇଦେଲି ଉଜ୍ଜଳ କରିଦେଲି ପୁରା ସେଇଠି ଗୋଟେ ରଖିଦେଇଛି ସେଇଠି ରଖିଦେଇଛି ଏରିଆଟା ଟିକେ ଆଲୁଅ ହେଇଗଲେ ଏତେ ଜନ୍ତୁ ଆସିବେନି ନା ପାଖକୁ ଡରିବେ କଲମେଣ୍ଟ ଟେଣ୍ଟରେ ବଢିଆ ଫିଚର ଅଛି ଲାଇଟ୍ ଝୁଲାଇବା ପାଇଁ ମାତ୍ର ହଁ DJIର ନୂଆ ମାଇକ୍ଟା ଧରି ଆସିଲି ୱାୟରଲେସ୍ ମାଇକ୍ କ'ଣ ମାନେ କମ୍ପ୍ଲେନ୍ ବେଶୀ ଥିଲା ନା ଆମର ଆୱାଜ କିଛି ଭଲରେ ଶୁଭୁନି ଖାଲି କିଡ଼ା ପୋକ ମାନେ ଯାହା ପାଟି କରୁଛନ୍ତି ସେ ପୋକ ଜୋକଙ୍କର ଆୱାଜଟା ବେଶୀ ଆସୁଛି ରାତି ହେଇଗଲେ ତ ପୋକ ଜୋକ ବେଶୀ ବୋବଉଛନ୍ତି ନା ସେଥିପାଇଁ ମାଇକ୍ଟା ୱାୟରଲେସ୍ଟା ହେଇଗଲେ ଟିକେ ଆମର ଆୱାଜଟା ଭଲରେ କ୍ଲିୟରରେ ଯିବ ଟିକେ ଆଉ ଗୋଟେ ଫାଷ୍ଟ ଗୋଟେ ମାଇକ୍ଟା ୟୁଜ୍ କରୁଥିଲ ସେ ମାଇକ୍ଟା କୁଆଡ଼େ ଗଲା ସେଇଟା ଖରାପ ହେଇଗଲା ପରା କ'ଣ କହିବି ଆଉ ଦୁର୍ଦିନ କହିଲେ ନ ସରେ ଓହୋ ସେ ମାଇକ୍ଟା ବି ଟିକେ ଭଲ ଥିଲା ମାତ୍ର ଏତେ ଶୀଘ୍ର କ'ଣ ଖରାପ ହେଇଗଲା ସେଇଟା ତ ଗୋଟେ ଭଲ ମାଇକ୍ଟା ଥିଲା ବୋଧେ ଲାଷ୍ଟିଂ ଦେଲାନି ଆଉ ମୁଁ ଶୁଣିଲି କ'ଣ DJI ମାଇକ୍ ଭଲ କାମ କରୁଛି ତ ଏ ତ ଡ୍ରୋନ୍ରେ ଭଲ ନାଁ କରିଥିଲା ଏବେ ମାଇକ୍ରେ ନାଁ କରିଛି ଆଉ ଓହୋ ଡ୍ରୋନ୍ ଇଏ କମ୍ପାନୀର ବାହାର କରିଥିଲା କି କମ୍ପାନୀର କା ଆଉ ଓହୋ ବଢ଼ିଆ ତ ଆଉ ମୁଁ ଶୁଣୁଥିଲି କ'ଣ DJIର କ'ଣ ଗୋଟେ କ୍ୟାମେରା ମଧ୍ୟ ବାହାର କରିବ ବୋଲି ଶୁଣୁଥିଲି ଆରେ ବଢ଼ିଆ ଟେକ୍ନିକାଲ ନ୍ୟୁଜ୍ ଗୁଡ଼ା ରଖୁଛ ତ ଏତେ ନ୍ୟୁଜ୍ ତମ ପାଖରେ ଆସୁଛି କୁଆଡ଼ୁ ନା ମୁଁ ଟିକେ ମୁଁ ତ କେବେ ନ୍ୟୁଜ୍ ଦେଖିନି ମୁଁ ଆ ପାଟିରୁ ତା ପାଟିରୁ ଶୁଣିକି କହୁଛି ଆଉ ଟେକ୍ନିକାଲ ନଲେଜ ଯାକ କୁଆଡ଼େ ସବୁ ଆଣିଲ ଶୁଣ ଆ ପାଟିରୁ ତା ପାଟିରୁ ଯେ ଆମ୍ବ ଗଛ ମୂଳ ତୋଟା କଥା ହଉନଥିବେ ହଏ ବାବୁ ଏଡ଼େ ବଡ଼ ବଡ଼ ଟେକ୍ନୋଲୋଜି ଯାକ ଆମ୍ବ ଗଛ ମୂଳରେ କେବଳ ଡିସ୍କସନ୍ ହେଲାଣି ଆମ ଏରିଆରେ ପୁଣି ଏଇଟା ତ ବାହାର ଟେକ୍ନୋଲୋଜି ସେଇଟା ବି ଗୋଟେ ଭିତରେ ଚଲେଇଛ ଜଣା ପଡ଼ିଲାଣି ତାହେଲେ ମତେ ଆମ୍ବ ଗଛ ବୋଲ ଦଉ ତ ଦେଖିଲା ବେଳକୁ ନିଜେ କ'ଣ ଗୋଟେ ବର ଗଛ କରୁଛ ବୋଧେ ଅଣ୍ଡରୱେୟାର ଷ୍ଟିଲରେ ଚାପିବ ପରା କହୁଥିଲ ମାନେ ୱାଣ୍ଡର ସେଫ୍ ନାଇଁ ଇଏ ଷ୍ଟିଲ୍ ବର୍ତ୍ତନଟା ବଢ଼ିଆ ଥାଉଛି ଭାଇ କାମ ଭଲ କରୁଛି ନାଇଁ କେତେ ଥର ଚା ବନାଇଥିଲ ପୁରା ମସ୍ତ ଲାଗିଲା ଭଲ ଚା ହେଉଛି ଯେ ସବୁଠୁ ଭଲ ଲାଗୁଛି ଆଜି ମୋତେ ମାଇକ୍ ଯେଉଁ ଲାଗିଲା ଆମର ଆୱାଜ ଯାଉନଥିଲା ନା ଆଜି ବଢ଼ିଆ ଆୱାଜ ଯିବ ଦେଖ ଆମ କଥାଟା ଟିକେ କ୍ଲିଅର ଶୁଭିବ ଚିନି କେତେଟା ପକେଇବି ଗୋଟେ କି 2ଟା ଚିନି 4ଟା ଭଲ ଲାଗୁଛି ମୋତେ ମାନେ 4ଟା ଚାମଚ କହୁଛ ନା ଗଣି 4ଟା ଚିନି କହୁଛ 4 ଚାମଚ ଭାଇ ମେଡ଼ିକାଲ ଷ୍ଟୋର ଖୋଲିଲ ବୋଧେ ନାଇଁ କି ନୂଆରେ ଜଣା ପଡ଼ୁଛ ଆଉ ଅଦା ଆଣିଥିଲି ଅଦା ଟିକେ ମିଶାଇଦେବା ନା କାହିଁ ଗ୍ରେଟିଂ କରି ପକାଇଦେବା ଟିକେ କାହିଁ ଛାଡ଼ିବା ଦେଖିଲ ଭଲ ଅଛି କି ଭଲ ଅଛି ତ ଟିକେ ଧୋଇ ପକ ଗ୍ରେଟିଂ କରିଦେବା ଆଉ ନ ଧୋଇଲେ ଚଳିବନି କି ନ ଧୋଇଲେ ଆଉ ହଉ ତମ ପାଇଁ ସବୁ ଅଲଗା କାଢ଼ି ନହେଲେ ମୋ ପାଇଁ ଧୋଇ ପକାଇଦେବି ଆଉ ଆଣ କରିବା ସେମିତି ହଉ ଏତେ କହୁଛ ପରା ଧୋଇକିରି ପକାଇ ଦିଅ ନହେଲେ ଆଉ ବେଳେବେଳେ ନ ଧୋଇକିରି ଖାଇବାଟା ଭଲ ବୁଝିଲ ଭିଟାମିନ୍ ପଳାଉଛି ନା କ'ଣ ହଁ ସେମିତି ଟିକେ ଟିକେ ତାର ଖଟାପଣ ପଳାଇବ ନା ଅଦା ଖଟା ଥାଉଛି ଆଜି ଏକା ଶୁଣିଲି ଭାଇ ମୁଁ ତମଠୁ ଆକା କ'ଣ ଭାଇ ତମେ ଏମିତି କଥାକୁ ଡରି ଯାଉଛ ସବୁ ଠିକ୍ ଅଛି ବର୍ତ୍ତମାନ କିଛି ନାହିଁ ଏତେ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ କେଉଁ ଜନ୍ତୁ ପଳାଇବ ନାଇଁ ଇଏ ଟର୍ଚ୍ଚ ଆଣିଲା ଦିନଠୁ ଟିକେ ସାହସ ବଢ଼ିଗଲା କହିଲେ ହଁ ନାଇଁ ସେଇଟା ବି ସତ କଥା ଜଙ୍ଗଲରେ ଲାଇଟଲି ନେବା କଥା ନାଇଁ କହିଲେ ଜିନିଷକୁ କେୟାରଫୁଲ୍ ତ ରହିବା କଥା
एबे जो आवाजटा आसिला एक्चुअली से मु बैग रख से जो कोन सेटा गामछाड़ रखली नहीं सेटा पड़ी गला तमे पूरा अतर साइड डरी गला पूरा मते भी डरे देला लास्ट को नहीं जंगल जगहटा ना टे कोन हेले मते टिके डर माडी बसिबो भाई छनका पसिबो टिके नहीं ठंडा ठंडा संध्या रे नहीं वर्षा न हेले मध्य ठंडा टिके अछि कोरापुट ठंडा एरियाटा ना संध्या हे गले ठंडा हे जाय पूरा सब ए मासटा ही आसंता मासरू कोहुड़ी पड़वाटा स्टार्ट हो जो एबे भी रात ठंडा लगे ना ठंडा पड़ा स्टार्ट है फैन फैन जो लगेदेव कौन बिना कमल शई हे ए ना शई हेनी मु भावुची शीत दिन हेले टेंट भितर निआ लगे आराम से शई पड़ा हाँ तापर सकाल उठला बेलू मेडिकल बेड्रे थी नहीं टेंट भितर निआ लगे जना पड़ा शीत दिन कैंपिंग कला आ गए टेंट आनी मत अलग शोक पड़ो ना जना पड़ा रात अधिका के निआ लगे दी भाई बड़ भारी गड़बड़ करदेव तुम जना पड़ा आम घर मझे आम निआ लगे रात शोचु ना घर मझे अलग टेंट मझे अलग भाई कालिदास कहानी शुणी अबलकरा कहानी शुणी ये हरिकरा कहानी शुणी नी आज आगे शुणी भाई टेंट भितर निआ लगे हाँ तुम जब कह मुझे टेंट रोड अलग व्यवस्था करदेवी गोटे निआ लगे टेंट रोड मो पाखे अच्छी गला वर्ष करी हाँ कर गोटे स्टोव गोटे अच्छी हाँ कह से व्यवस्था करी टमाटोटा को प्यूरी बनईदेवी ये देखुच कि नहीं नुआ जिनसटा ना आगुरी तो यूज कले के जान परा यहाँ हाँ यहाँ कौन ग्राउंडर ना यहाँ कौन ग्राउंडर हाँ ब्लेंडर आउ गोटे खुश खबर शुणल ना ना कौन पुणी थे बापा हो ना कौन मुझे तोर बापा हेबी भाई वर्ष सारा एमती बापा हो जुग जुग पर बापा हो ना कौन खुशी खबर कहल तुम से खुशी नहीं भाई हाँ आगु को दसरा आसूची बुझिल ओ अच्छा ये तो समस्त भाई खुशी खबर आमर ग्रेट इंडिया सेल आसूची भाई अच्छा अमेजन रे हाँ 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 से भाई मुझे कहूँ कौन चाट रे पकई देथिबो एटा होलसेल टाइप रो मिलिबो 10-20 टंका आजिकल के काटुची भाई बुझिल सी सत कथा आमर साइड रे एफिलिएट लिंक आसुथुबो किसी भी जदि किनिवार अछि किबा एटा को मध्ये किनिवार अछि से लिंक रे क्लिक करी किनतु अमेजन रो किसी गोटे आमको मध्ये बेनिफिट हे जिवो आ नै कि एमन टमाटो प्यूरी बना हबो आ से चा बनला जो बळिसला अदा टिके तार मध्ये भितरे पका हे गला नै कि सेया तो अदा को टमाटो कोन कॉम्बिनेशन मु बुझी पाले नै कोन कॉम्बिनेशन एटा तमर अदा पकाइले कि पकाइला पर हेबे अदा काई मु पकाइ नै तो ए कोन भूल कोन हेलो कोन संजय सिंह टिके रोग चढ़ लागी ऊपर गुटी ए टमाटो पकाइली परा टमाटो पकाइला अदा भी टिके पकाइला ना काटी काटी काट रेड कर देछि बोली बोली मु जेबे बनाए नै कि हां जिंदगी रे के भाबी नते वो सेमती आइटम बनाए हां सेटा त मु जानि छी जे हला प्याज रा टिके धोइबा हला ठीक अछि मतलब फंगस हो जाइछि ना सेटा भल नै देह को एक्चुअली मु पकई दउ टिके धोइ दियो टिके काहे कि मन दुख नै प्याज रो भी प्याज रो नै भाई हमर मन दुख एटा खाइले एटा भल नै ना हां सेटा भी सत कथा आ प्याज कहबो मु काहे कळा हे गेली बोली भाबुतो हां मने मने भाबुतो अंडा मु काहे कि धळा हे गेली बोलतो अंडा कोठी बना हिच आज मु अंडाटा धळा ना ए प्याज रो कलर लाल प्याज लाल अछि एटा केटा को एंगल लाल दुसी तो कोइलो टिके मते एटा ना चश्मा पिंदी के आज कोन उल्टा चढ़ी गला ना कोन आज ए केतरा आंगुडी कोइलो टिके एटा तीनटा परा एटा तीनटा आंगुडी एटा 10टा आंगुडी बुझिलो बोले एठी 5 अछि एठी 5 अछि 10टा आंगुडी हला कि नै मनुष्यर केतरा आंगुडी थाउची सत कथा भाई आ तीनटा बोलतो तमे 356 परा 356 एटा कोनटा 356 ना 306 बोली कहउथबे अच्छा 206 कहउतो कि सेटा हाडो हो आंगुडी नै ओहो हाडो कि एटा मरचा भलो अछि तो लंबा लंबा बढ़िया अछि बुझिलो त बासना सुंगुचो ना बासना काई देलो टिके सुंगी देखिबा कोन बासनाटा आसुची हां की ताजा बासना हो सतरे बढ़िया अछि तो कैप्सिकम बासना आसुची आ एटा हमर बाड़ी रो तळी आनिथिली आज बुझिलो एते भी डाबा मारनी आ हला मार्केट रो त धरे हला बाड़ी दु किन धरे कोन घर चाष करथले ना कोन घर भीतर तमे हले प्याज एती एती हे जो नहीं हम अलगा कर दउची आ कसिबा परा ना कोन करियार अछि आज खाइबो तो खाइबि नि कोन भोकर सइबि ना कोन खाइबो तो एडे पतरे कथा ओडे पचारचो
तुम खाइबन ना कौन ना उपास अस आज ना आसला बेले कहूल तो देह टे भल लगुनि टे मांदाड़िया लगुच बोलूल तो हाँ हाँ तुम आखि ना बाटी मो कौन हूँ कौन हूँ देखु तो धार धार देख टे तुम किसी होनी ये आखि ना पथर मो एटा मत कहीं हो कि अजबा मनीष देखो भाई अजुबा सतरे दुनियार पियाज काटी किसी फरक पड़ुनी आखिरे हैं मोर देखो पूरा पानी पानी देखो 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 धार बहिला देखो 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 संभाली चेयर फेर जदि गाड़ी आंच टे लगे देवाटा भल ना सत कहल चेयर बसिकी काम करवाटा ता मजा गोटे अलग बुझल कैंपिंग पूरा फिलिंग आसब ना गाड़ी फाइटर सब धरी आसी कहीं छाड़ा बोली भाविली ये निआ लगेदेवा से बस्तार टी काठ आनी गाड़ी जी दरकार लगेगा बाकी टी पाखु देखीदेवा ना कौन हाँ ये छोट मोट पड़ी ये दरकार अनुसार गाड़ी रखीदे भी हो चेयर गुड़ा मतलब बहुत दिन गला हाँ टिके टिके तला आड़ तार छाली बाहरी पड़ा गोटे चेयर पाखापाखि 15 वर्ष लगा हो लगुच एटा हाँ तुम जब जन्म हो ना से अच्छी ना चेयर 15 वर्ष कौन बोली कौन सेमती एटा किणी 3 वर्ष भी है जान लो 15 वर्ष मु भावुली ना केते दिन कहब बोली बुझल ओह मत कौन डाबा भाविल ना कौन एमती एमती बड़े चढ़े टी न कहले नहीं कि हाँ किणवेनि बुझल किणवेनि टिके टिके कही देउथार अछि मझिरे मझिरे बुझल एते भी डाबा भल नुह ना आजिकल सतरे किए किणुची भाई सतरे भी किणवे ना से बढ़े चढ़े कह नहीं बढ़े चढ़े मुझे 15 वर्ष कहली 20 वर्ष कही भल होता बुझल हाँ ये चेयर देखुच केते वर्ष होइतिबो कहलो केते वर्ष होइतिबो एटा मोर जेजे बापांकर पणी अजा किनिथिले जानिच ये कथा तो मत केबे कहलोनी आज जणुची प्रा बोले केते वर्ष गलाणी केते जुग पड़लाणी देखो जेमती नुआ को सेमती अछि भाई देखुच आमर भावुन जेजे बापांकर पणी अजा जदि एटा यूज करथिले बोले एटा केमिति चेयर नथिबो चिंता करो हाँ हाँ मझे कहतल ये चेयर रे बसी किना सकाल सकाल पेपर पड़ी पड़ी किना चा पिउथिले बोल कहतले से चेयरटा हाँ ठीक कथा केबर मसिहार कथा जानिच एटा होची शताब्दी 1675 रो कथा गोटे इतिहास पूरा रही गला एटा आउ ऐतिहासिक चेयर टी एटा ए खाली की चेयर बोली भाउच ता कोन एति डाबा फिंगले हबो तो ना डाबा फिंगबार थिला ना एटा सत घटना तो कोन एटा डाबा ना कोन एटा डाबा डाबा फिंग बोली कहले तो सतरटा मिछ कि एटा तमे काबे कहले डाबा फिंग बोली कि मुझे बढ़े चढ़े फिंगली आ कौन आज ये गैसटा आमर से नुआ वाला गैस लाइटर कुआड़े गला ओ एटा कि आम एक्चुअली से चुली रे यूज करछु कि नहीं यूज कला बेले टिके टिके गैस बंची जाए हांडी मान करे सान सान हांडी मान करे पूरा अल्प थिबो हलेले भी जना पड़िबोनी किछि मात्र गैस थाए ताको पूरा चिपुड़ी की यूज करिया पई ए लाइटर रे काम आसे तो नेट जळुची मात्र एटा चुली रे गले जळिबोनी मात्र काठ जळिया हे गला ना काई वेस्ट करबा बोली पूरा चिपुड़ी चिपुड़ी यूज कर एटा को आउ निया बढ़िया लगी गला भातटा बसई देले भात भी पाखापाखि आज जानिच से पाखापाखि 80 ରୁ 90% रांधिबा बाकीटा से आइटम रे हबो यदि बंद टिके निया से किसी की बस्तीबा नहीं ठंडा मधे टिके हेला दुनो पाटू धुआ भालानी एपुठुआ का कौन कहबो देखला मत छिंको भी हेलानी बाप रे काना फाना पूरा ठंडा हो जाइए सब छिंको हेले नहीं कि भाई बुझल हाँ निआर ओला टिके नाक भितर बुसले टिके तार ठंडा जीव बोली कहते किए कहते को महापुरुष कहला मुझे जानी से को महापुरुष होइतिबो होजी तो एबे बढ़िया निया हे गला नहीं नहीं काठ चुली रे रोषाई करबा मध्य बहुत काटिकर पाठ बुझल मात्र जो टेस्ट आसीबो सेटा भी काठिकर पाठ टेस्ट आसीबो जे
चिन्ह पार्छ कि नहीं गुंड हो जाइए एका भाया दुसुची पूरा एका भाया दुसुची टे जानवर टे कष्ट होउची बुझिल अच्छा एटा चिन्ह पारल कि नहीं कहल जीरा गुंड तो एटा हलदी गुंड मो एटा गोटे चिन्ह पारुन कि कौन तुम रोसई कर रोसैया हम मो देखिल भाई केमती गरम होता तेल काठ छुरी रे कहवाक अच्छी अच्छी काठ टे साइड कर रखी देथिबा टिके टिके ढाळवा हाँ हाँ ठीक ठीक से कले भल देखु तो मझे मझे ना मुझे बनैबार व्यस्त थी जना पड़ोनी बुझल पुणी कौन बोले कौन हो जागला भाई हेले पकईदे टमाटो हाँ टमाटो पकईदे आ नहीं भाई हाँ ठीक अच्छे तो बुझल भाई आगे पियाज पड़ी सामान टाइम टमाटो पकईदेली भल भल भाई परफेक्ट टाइमिंग आज नहीं कि आज पूरा देख भाई सब पाउडर मसला पकई दूसरी ए पकई दियो पूरा घाटी दियो पूरा पूरा माड़ी चलो नाना के पूरा मसला पकाऊ पकाऊ भासना पूरा महकी जाउची भाई आउ कहवाक अच्छी मसला पूरा कषि जाइला पनीर पकई देली आ सब एक सागे पकई दूची बुझल पकई दियो हम हम हो हो ना आउ टिके हाँ टिके ना पकई दियो आउ देबी दे दियो आ मात्र टे भल लगे गोटे फुटा आनिबा फुटिला पर से जो जो अधा खंडिया रोसई करते भात सेटा पकई देबा तापर हाँ टिके सिझला पर ही सेटा हबो हाँ ठीक अच्छे तो हाँ बढ़िया अच्छी भाई चारिपटू घेरी घेरी बिलुआ मैंने कि बोबईले देखो से तो सीटा कौन गोटे पार्टी करूला बिलुआ मैंने लेंबू भी चिपुड़ दबा देखिए भाई टेस्ट भाई टेस्ट की है भाई आ कहवा को हबनी हला बाची हेनी आते तारीफ कले तारीफ रु आ शब्द मिलूनी भाई पूरा निशब्द हो गले आमे जा टेस्ट है से कलर को से स्वाद ये काउ कम नहीं लास्ट को जो लेंबू निचोड़ी कर पकाई देलो स्वादटा डबल 2 गुण हो गला ना सत कथा बढ़िया लगुच टे खटा खटा लेंबू रही हजम हो बढ़िया खानाटा एंजॉय करू करू कौन जो बड़ जंतु जुंता पड़ा आसला कौन करवा टे नजर मारी देखा पड़ो आमिष बनइले आहरी डेंजर एमती मैंने घंच टाइप जंगल मान बनइब मैं जो गछ बुदा टे घेरी थे से जगह गुड़ा आमिष बनइले असुविधा टे खोला फिल्ड टाइप रहा कौन दुषब टे दूर कौन गोटे जब आसूसी गले जना पड़ोनी हठात बुदा भितर बाहर भाई देखुच वर्षा पानी भाया किमती ओदा ही देख पूरा है एकदम कौन कह कह एत कुहुड़ी कहवाक देख भाई केमी यहाँ भी टे सिंक हो जाइए कुहुड़ी आ कौन करवा एमती शीत दिन एमती हम राति आड़ को पहांती आड़ ठंडा लगी पारे आ नहीं कि शई पड़ा एबे तो निया छिकी आसिलु टिके गरम लागुचे आ निया शिखला पर आम उषुम हो गले मात्र तो सही पड़ा हाँ मटे जल्दी उठे दब है ठीक अच्छे सकाल सकाल बहुत गुड़ाए काम अच्छे हाँ